الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم وكيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما وعملا وفهما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله مولانا العظيم وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما قال قال قائدنا الأعظم صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وصدق رسوله النبي الأمي الكريم الأمين
ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ احکم الحاکمین کی ذات بابرکات کے لیے ہے جو ہم سب کا خالق مالک رازق ہے، داتا گنج بخش، مشکل کشا، حاجت روا، فعال لما يريد، علی کل شیء قدیر، کی طاقتوں کا مالک ہے، انگل تعداد بے حد و حساب، درود و سلام امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات کے لیے جو ساقی کوثر، شافع محشر، شفیع المذنبین اور رحمت للعالمین ہے. رحمت اور بخشش کی دعائیں صحابہ اکرام، تابعین اعظام، فقہاء دین، ائمہ دین اور قیامت تک آنے والے موحد مسلمانوں کے لیے. حضرات ذی وقار، آپ کے سامنے قرآن پاک کی ایک عظیم الشان اور سب سے زیادہ مقام اور شان والی جو آیت ہے قرآن پاک میں، اس کو تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے. اسی کے بارے میں چند معروضات احباب کے سامنے گوش گزار کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے احکم الحاکمین مجھے شرع صدر کے ساتھ حق سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، پھر ہم سب کو سن سنا کر اس پر کما حق ہو عمل پیرا ہونے کی بھی توفیق عنایت فرمائے. عزیز دوستو، بھائیو، بزرگو، اس آیت کو آیت الکرسی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اور قرآن پاک کی یہ سب سے عظیم الشان آیت ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس و اعلیٰ و بالا کا یہ فرمان عالی شان ہے. حضرت عبی بن کعب، جن کا کنیت ابل منظر تھی، ان سے ایک دن اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے پوچھا تھا کہ ابل منظر، یہ بتلائیے کہ قرآن پاک کا سب سے جو اعلیٰ حصہ اور آیت ہے وہ کون سی ہے؟ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ خاموش رہے، پھر آپ نے پوچھا، پھر خاموش رہے، پھر پوچھا تو پھر فرمایا کہ آیت الکرسی ہے. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ ابل منظر، تیرا علم تمہیں مبارک ہو کہ واقعتاً تو نے صحیح کہا ہے، صحیح بتلایا ہے، تیرا جواب بالکل درست ہے کہ وہ آیت جو ہے وہ آیت الکرسی ہے. اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے اپنا جو تذکرہ ذکر کیا ہے وہ 18 مرتبہ ہے. ایک آیت میں 18 بار اللہ رب العالمین نے اپنی ذات کا تعارف کروایا ہے اور اپنے آپ کو بیان کیا ہے، جو اور کسی آیت کے حصے میں نہیں آیا. یا تو اللہ نے اپنی صفت بیان کی ہے، یا نام لیا ہے، یا پھر ضمیر کے اندر رہ کر کے اپنی ذات کا تذکرہ کیا ہے، تو 18 دفعہ ہے. تو اندازہ لگائیے کہ اس آیت کی شان کیا ہوگی، مقام اور مرتبہ جو ہے وہ کیا ہے. اور اس آیت کی تشریح، مفہوم اور اس کے اندر بیان کیا کیا گیا ہے، ساری اللہ کی توحید کا ذکر،
अल्लाह की वहदनियत का ज़िक्र, अल्लाह की शान का ज़िक्र है और अल्लाह के मुकाम का ज़िक्र बयान हुआ है कि अल्लाह की ज़ात का तआरुफ़ करवाती है ये एक आयत जो है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत के बारे में जो है रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे, सही बुखारी के अंदर हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो, सदका फितर का जो माल इकट्ठा हुआ अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसकी हिफाजत का ज़िम्मा दिया हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो को। रात का वक्त है, आप पहरे पर खड़े हैं, हिफाजत कर रहे हैं, बैतुल माल का जो है वो सारा माल है, ख़ज़ाना है। एक बंदा आता है, आ कर के अपना जो है वो कपड़ा है उसके पास, उसको भरने शुरू कर देता है माल के साथ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला उनका हाथ पकड़ लेते हैं, हाथ पकड़ कर के पूछते हैं कि हाँ भाई क्यों आया है तू, चोरी कर रहा है? अब तो मैं ज़रूर तुम्हें अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के सामने पेश करूँगा। लेकिन उसने मिन्नत समाजत की कि ना भाई मैं बहुत ही गरीब हूँ, मस्कीन हूँ, बाल बच्चों के लिए कर रहा हूँ, झूठ बोलता रहा, वास्ते डाले। अबू हुरैरा ने छोड़ दिया। सुबह का वक्त हुआ तो अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आपने पूछा अबू हुरैरा तेरे कैदी का क्या बना है? बताया नहीं है आपको, आपने खुद से पूछा, यानी अल्लाह ने अपनी वही के ज़रिए खुद रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुत्तले कर दिया, इतला दे दी थी कि रात को ये माजरा हुआ है। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा अबू हुरैरा बतलाओ ना रात के जो कैदी का क्या बना है? फरमाया अल्लाह के नबी वो जो कैदी था ना उसने मिन्नतें इतने की मेरी, इतने तरले किए, मुझे तरस आ गया, मुझे रहम आ गया, तो मैंने उस बंदे को छोड़ दिया था। फरमाया इन्नहु सयऊदू, आज रात को वो फिर आएगा डाका डालने के लिए, अलर्ट रहना, चुकन्ने रहना। रात का कुछ हिस्सा बीता तो वो फिर आया अपने माल से जो है, अपने माल को उस बोरे से जो है भरने लगा माल से। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला उन्होंने फिर हाथ पकड़ा, फिर वो मिन्नते करने लगा। आप रज़ी अल्लाहु ताला उन्हों को तरसाया, फिर छोड़ दिया। सुबह का वक्त है, रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, मा फाला असीरु कल बारिहा, तेरे उस कैदी का क्या बना? फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आज फिर उसको छोड़ दिया। आपने फरमाया इन्नहु सयऊद, वो फिर आएगा, आज फिर आएगा वो, ख्याल करना। आया तो फिर माल भरने लगा। अजीज दोस्तों भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये सहाबी उसका हाथ फिर पकड़ लेते हैं। अबू हुरैरा कहते हैं कि आज तो मैं तुम्हें किसी सूरत नहीं छोड़ूंगा, तीन दफ़ा तुझे छोड़ चुका हूँ, पहले भी मैं छोड़ चुका हूँ, अब नहीं छोड़ूंगा, अब ये तेरी तीसरी बार है, दो बार पहले छोड़ चुका हूँ, अब माफ़ी नहीं है। वो घबराता है, डरता है कि मैं तुम्हें ऐसे कलिमात सिखलाऊंगा कि तूने पहले उसकी अफादियत को नहीं जाना होगा, अगर तू मुझे छोड़ दे तो मैं तुझे वो कलमे बतलाऊंगा। और सहाबा इकराम की बात, अल्लाह अकबर, वो तो पहले ही हरीस थे कि कहीं से कोई अच्छा कलमा सुनने को मिल जाए, अच्छी बात मिल जाए। देखिए ना, वो चोर था, हमारे जैसा कोई होता तो कहता ला भाई कोई पैसे दे, हैं,
कोई रिश्वत लगा पैसे दे और जा, मैंने तुझे क्या कहना है, तेरा मेरा क्या लेने देना है। लेकिन रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा पर कुर्बान जाइए, ना कोई माल का हिर्स, ना दौलत का लालच, ना पैसे की तमन्ना है, ना तमा है। उसने सिर्फ यही कहा ना कि मैं तुम्हें अच्छे कलिमात बतला के जाऊंगा। आप राजी हो गए, फरमाया कि बतलाओ वो कौन से कलिमात है। फरमाया अबू हुरैरा, मैं तुझे ऐसे कलमे सिखला दूंगा कि तू अगर रात को वो कलमे पढ़ के पहरा देने की बजाय सो जाएगा तो कोई लूटने वाला तेरे माल के करीब तक भी नहीं आएगा, कोई तेरे माल को आंख उठा के देख भी नहीं सकेगा। वो इतने अजीम कलमे हैं। फरमाया ना कि बतला ये कौन से कलमे। उसने बोले कहता क्या है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। ये जो आयतुल कुर्सी है ये पढ़ के सो जाया कर, अल्लाह के निगेबान, अल्लाह के फरिश्ते तेरे माल की हिफाजत के लिए उतर आएंगे, तू सोया होगा, तेरे माल की हिफाजतें होती रहेंगी। अल्लाह अकबर। सोया रे, ना तेरी फैक्ट्री को लुटने का डर है, ना तेरी दुकान के लुटने का खतरा है, ना तेरी माल के लुटने का खतरा है। तू बस ये पढ़ के सोना, तवक्कुल और भरोसा अहकमुल हाकिमीन पे कर ले। अब ये कलमे सुने, सुबह हुई, फरमाया कि अबू हुरैरा माफ आला, असीरू का तेरे कैदी का क्या बना। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सारा माजरा हुआ है, मैंने उसको छोड़ दिया कुछ कलिमात के बदले में। रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हुरैरा, तूने तो कमाल का सौदा कर लिया है। वो था तो कजूब था, कज़्ज़ाब था, झूठा था, लेकिन बात तुझे सच्ची करके चला गया है। ऐसे ही है जो पढ़ लिया कर, सो जाया कर, पढ़ के सो जाया कर। अब तुझे हिफाजत के लिए खड़ा रहने की, पहरा दार खड़ा करने की ज़रूरत भी नहीं है। इसकी तस्दीक की किसने? मुखबर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। पढ़ लिया करो सो। फिर फरमाया अबू हुरैरा, तुझे पता है तो 3 दिन किससे मिलता रहा है। फरमाया अल्लाह के रसूल, मुझे तो नहीं पता। फरमाया तू इबलीस लईन शैतान मरदूस से मिलता रहा है, वो शैतान था जो अच्छी बात तुझे बता करके रहाई पा गया है तुझसे। तो यही वो मुबारक आयत है कि इसकी इतनी अल्लाह ने अजमत बयान फरमाई है। इसके तर्जमे की तरफ थोड़ी सी नज़र दौड़ाते हैं। फरमाया अल्लाहु ला इलाहा इल्ला वल हय्युल कय्यूम। अल्लाह वो ज़ात है जिसके सिवा ना कोई माबूद है, इबादत के लायक उसके अलावा कोई नहीं, कोई इला नहीं, कोई मस्जूद नहीं, कोई माबूद नहीं। वो अकेला है, तन्हा है, उसके अलावा ना कोई मुश्किल कुशा है, ना हाजत रवा है, ना बिगड़ी बनाने वाला है, ना डूबती को पार लगाने वाला है। सबकी मदद भी वही किया करता है, वही अहकमुल हाकिमीन है, उसी के फैसले चला करते हैं। इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, सारे के सारा जो हुक्म है, अमर है, वो अकेले वहदहु ला शरीक का चला करता है। उसके हुक्म के बिना कोई परिंदा पर नहीं मार सकता, कोई इंसान कदम नहीं उठा सकता, उसी का तसर्रुफ है हर चीज़ पर। फरमाया अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु,
الحيُّ القيوم، وہ ازل سے زندہ ہے ابد تک زندہ رہے گا، ہر چیز فنا ہو جائے گی، کل شیء ہالك الا وجہا، ہر چیز نے ہلاک ہو جانا ہے لیکن تیرے رب کو ہی بقا ہے، اس کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا، فرمایا کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، کائنات کے لوگوں ہر زیرو نے برباد ہو جانا، موت کا جام پی لینا ہے، لیکن کسی کو موت نہیں آئے گی تو وہ تمہارے رب کی ذات ہے، اس کو کوئی نہیں پکڑ سکتا، حتیٰ کہ اولیاء تو اولیاء ہیں، انبیاء کو بھی موت آ کر کے رہے گی، نہ کوئی ولی زندہ رہے گا نہ کوئی نبی زندہ رہے گا، حتیٰ کہ فرشتوں جیسی مخلوق بھی زندہ نہیں رہے گی، ان کو بھی موت آ کر کے رہے گی، ان کو بھی موت کا جام پینا ہی پینا ہے، زندہ کس نے رہنا ہے؟ تمہارے رب نے، الحیُّ القیوم، اللہ نے فرما دیا وہ ہمیشہ سے ہیں، ہمیشہ زندہ رہے گا، قیوم ہے، ہمیشہ سے قائم و دائم ہے، اور ہمیشہ قائم رہنے والا بھی وہ اکیلا ہے، وہ خود قائم ہے، لوگوں کو قائم رکھتا ہے، جتنی دیر وہ چاہتا ہے اتنی دیر لوگ قائم رہیں گے، دائم نہیں رہیں گے صرف قائم رہیں گے، کیونکہ دائمی جو ہے وہ اللہ کے لیے قائم رہنا ہے، جتنی دیر وہ جس کو چاہے گا قائم رکھے گا، تو ہمیشہ قائم رہنے والی ذات بھی وہی ہے، اللہ کی ذات ہے۔ عزیز دوستو، اور یہ اسم الاعظم بھی ہے، فرمایا کہ جو اسم اعظم کے ساتھ اللہ سے دعا مانگے گا، اللہ اس کی دعا کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ امام ابن تیمیہ علیہ رحمہ فرماتے ہیں وہ اسم اعظم بھی یہی ہے، حیٌ قیوم، اور رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بھی مانگا کرتے تھے نا اکثر، اور اپنی تقریباً ہر دعا میں، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث، اے ہمیشہ قائم و دائم رہنے والے میری مدد فرما، مجھے تیری مدد کی ضرورت پڑ گئی ہے۔ آپ نے فرمایا جو اس اسم کے ساتھ اپنے اللہ کے سامنے اپنا دامن پھیلائے گا، اپنے ہاتھ اٹھائے گا، اس کا رب اس کے ہاتھوں کو کبھی خالی نہیں لٹائے گا، حیٌ قیوم ہے تمہارا رب۔ عزیز دوستو، فرمایا پھر لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، فرمایا کہ تمہارے رب کو اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے، اونگ بھی نہیں آتی نیند بھی نہیں آتی، اللہ اکبر، کیونکہ اگر کسی کو اونگ آ جائے گی نا تو ایک گلاس ہی پکڑا ہوا ہوگا نا تو وہ بھی رم سے نیچے گرے گا، تو تمہارے رب کے ہاتھ میں، اس کی قدرت میں آسمان کا نظام بھی ہے اور زمین کو بھی وہی سنبھالے ہوئے ہے، اگر وہی سو جائے گا، کیونکہ جب کوئی سو جاتا ہے غفلت کا شکار ہو جاتا ہے، پھر اس کو کچھ پتہ نہیں کہ کیا ہو رہا ہے، اور یہ کمزوری بھی ہے، تو تمہارا رب جو ہے وہ ہر قسم کی کمزوری سے پاک ہے،
वो सोता नहीं है, ऊँगता भी नहीं है। अल्लाह के कुछ वली सो गए, कितने साल? 309 साल सो गए। और कुरान ने उनको वली कहा है, कुरान ने क्या कहा है उनको? अल्लाह का वली कहा है। फरमाया वरबतना अला कुलूबिहिम इज कामू फकालू रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्ज इलाहुल आलमीन। ने फरमाया वो कुछ नौजवान जो थे जिन्होंने ये नारा बुलंद कर दिया था कि हमारा रब वो है जिसने ज़मीन बनाई, आसमान को बनाया, हमारा तो अल्लाह वो है, हमारा रब वो है, ये उन्होंने नारा लगा दिया था। हमने उनके दिलों को मजबूत कर दिया था। फिर बादशाह के सामने जो है पेश किए गए, बादशाह ने डराया धमकाया, सोचने के लिए कुछ मौका दिया, वो गार में चले गए। अल्लाह ने उनको पनाह दी, सोए रहे कितने साल? 309 साल। अब जब उठे हैं तो पूछते हैं कम लबिस्तुम, बतलाओ कितनी देर सोए हो? हाँ जी, कितनी देर? लबिस्ना यौमन औ बाज़ा यौम। अल्लाह के वली सोए कितनी देर? कुरान कहता है 309 साल। लेकिन जब आपस में उठ कर के गुफ्तगू करते हैं, कहते हैं कि तुम सोए रहे हो कितनी देर सोए हो? कोई कहता है आए एक दिन सोए हैं, और कोई कहता है दिन का कुछ हिस्सा सोए हैं। पता ही नहीं है अल्लाह के क्या हैं, अल्लाह के वली है। इनको वली लोग कम मानते हैं, क्योंकि इनके ना कवालियाँ हुई, ना उर्स हुए, ना कुछ हुआ, ना चर्स वहाँ, ना कुछ, तो इनको वली नहीं लोग मानते। लेकिन कुरान इनको वली कहता है जो सुन्नत का पाबंद हो, अपने रब को खुश करने वाला हो, अपने रब को राज़ी करने वाला हो। फरमाया ये सो गए, और एक लम्हा ऐसा भी आया, रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गज़वा से वापिस आ रहे हैं, रास्ते में थकावट से निढाल हैं, और कहा कि यहाँ पर हम कुछ देर जो है रात पड़ गई, रात को क़याम करेंगे, यहाँ पर थकावट दूर करेंगे। अब आपने कहा कौन है जो माल की हिफाजत के लिए खड़ा हो, हमें सुबह को जगाएगा? मेरे अजीज दोस्त हजरत सैयदना बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हो जाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी मैं इस जिम्मेदारी को निभाऊंगा। अब रात का कुछ हिस्सा गुजरा है, सैयदना बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने ऊँट की पलान के साथ टेक लगाई और वो भी सो गए, सो गए। सहाबा भी सो गए, अल्लाह के नबी भी सो रहे हैं। हत्ता ज़रबति शम्स, यहाँ तक के सूरज तलू हुआ, सूरज की किरणें मुंह के ऊपर चुभने लगी। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले जागे, सबसे पहले बिदार हुए। आपने फरमाया बिलाल तूने तो हमें जगाना था, तू खुद ही सो गया, यहाँ तक कि फजर जाती रही। आपने फिर फरमाया यहाँ से गुजरो, ये वादी शैतान है, शैतान की वादी है जिसने हमें गफलत में सुला दिया। आगे गए, वहाँ पर जा कर के फजर की नमाज अदा की। तो पता ये चलता है जो सो जाए उसको पता होता नहीं है, और जो फोत हो जाए हाँ जी उसकी छठी भी काम करने लग जाती है, कहते हैं ये सब जानता है। मेरे अजीज दोस्तों ये कुरानी अकीदा है। फरमाया ला ताखुज़ुहु सिनतुम वला नौम, इला कौन हुआ करता है
सोना मरना तो दरकिनार सोना तो दूर है, जिसको कभी ऊंग भी ना आए वही इलाह हुआ करता है, वही इलाह होता है, उसी के सामने झुको। ये कुरान पाक का अकीदा है। अल्लाह हमें कुरान के मुताबिक अपने अकायद बनाने की तौफीक अनायत फरमाए। फरमाया तुम्हारा रब तो वो है जिसको ना नींद आती है ना ऊंग आती है। फरमाया लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज, जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीनों में, सारा कुछ उसी का है, उसी का है, उसका कोई शरीक नहीं। और एक मुकाम पर फरमाया जो कुछ आसमान में है जमीन में है, तो अल्लाह के खामोश सजदा रेज रहा करते हैं, तौअं व करहा। कोई चाहते सजदा कर रहा है और कोई ना चाहते करे, लेकिन हर मखलूक जो है अल्लाह के सामने सजदा करती है, क्योंकि सबका मालिक कौन है? अल्लाह। वो झुकाता है उसको झुकाना आता है, जो ना झुके उसको भी झुका लेता है। फिरौन ने कहा था ना कि अना रब्बुकुमुल आला, तो जब दो चार ऐसे गोते आए तो कहने लगा अमंतु बि रब्बी हारूना व मूसा, कि मैं हारून और मूसा अलैहिस्सलाम के रब के ऊपर ईमान ले आया, मैं रब नहीं हूँ, रब वही है, मान गया वो मनवा लेता है। वो इतनी पावर और कुव्वत रखता है जो ना भी माने, जो परले दर्जे का मगरूर और तकब्बुर रखने वाला होगा उसको भी मनवा लेता है कि ना भाई रब मैं ही हूँ, तकब्बुर भी मुझे ही जचता है। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज, कि जमीन आसमान में जो कुछ है उसी का है, उसके अलावा किसी का नहीं है। फरमाया मन ज़ल्लज़ी यश्फ़ाउ इंदहू इल्ला बिइज़्नी, कौन है जो सिफारिश करे किसी की उसके सामने, कौन है? अब तो कहते हैं कोई बात नहीं, करते जाओ जो जी में आता है, छुड़ा लेंगे, हैं हम छुड़ा लेंगे। यहाँ तक लोगों ने दावा किया है अल्लाह जानता है, बादलील बात कर रहा हूँ, यहाँ तक लोगों ने कहा। लेकिन अल्लाह क्या फरमाते हैं, मंजल्लज़ी यश्फ़ाउ इंदहू, कौन है जो सिफारिश करे? जो सिफारिश करेगा उसी की चाहत के मुताबिक करेगा। लोग जाएंगे, क़यामत का दिन होगा, रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोग आदम अलैहिस्सलाम के पास, आप आदम हैं, इंसानियत के बाप हैं, सफ़ीहुल्ला हैं, आज हमारी सिफारिश कर दीजिए। आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे लस्तलाहा, ये मैं तो नहीं कर सकता तुम्हारे लिए, जाओ किसी और के पास। लोग नूह अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, हत्ता के ईसा अलैहिस्सलाम तक हर नबी के पास आएंगे, आज हमारी सिफारिश कर दीजिए। लेकिन सारे नबी कहेंगे कि ना रब्बी नफ्सी, आज हम खुद बच जाएं तो बड़ी बात है। सही हदीस के अल्फाज हैं, आज हमें भी जो है पता नहीं क्या हो जाना है, डर रहे हैं, क़यामत का दिन इतना सख्त है। ईसा अलैहिस्सलाम फरमाएंगे ओ लोगों, जाओ आज जाना है तो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, आज सिफारिश करनी है तो इन्हीं ने करनी है। लेकिन आपने भी फरमाया मैं सिफारिश करूँगा, लेकिन आज मुझे नहीं पता कि मैं वहाँ पर अल्फाज और किस लफ्ज़ों में कलाम करूँगा, वो जुमले आज मुझे याद नहीं हैं, वो उस दिन अल्लाह मुझे बतलाएंगे, सिखलाएंगे, मैं उन्हीं कलिमात के साथ अपने रब को पुकारूंगा। आप सजदा करेंगे, लंबा सजदा करेंगे, जब तक आपने फरमाया अल्लाह चाहेंगे, फिर अल्लाह फरमाएंगे
इरफा रासक या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के ऐ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी, मेरे महबूब सर उठाइए ना सल तूता, मांगिए क्या मांगते हैं, इश्फा तो शफा सिफारिश कीजिए ना, मैं सिफारिश को कबूल कर लूँगा, कीजिए सिफारिश। लेकिन कुरान कहता है सिफारिश आप उसी की करेंगे जिसके लिए अल्लाह चाहेंगे, जिसके साथ अल्लाह राजी होंगे, उसके अलावा आप सिफारिश नहीं करेंगे। सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी सिफारिश का हकदार कौन होगा? आपने फरमाया, हर मुवाहिद इंसान जो शिरक से बच के अल्लाह की बारगाह में पहुंचेगा, मैं हर उस शख्स की अल्लाह के यहाँ सिफारिश कर दूंगा, मुशरक के अलावा हर एक की सिफारिश करूंगा। अगर नहीं होगी तो किसकी? जो शिरक की दलदल में, शिरक की गलाजत में लतपत होकर के अल्लाह के सामने पेश होगा। फरमाया, ये मेरी गैरत को गवारा नहीं है। फ़कद हर्रम अल्लाहु अलैहिल जन्ना, अल्लाह ने इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह, जो अल्लाह के साथ शिरक करके और इसी हालत में अल्लाह के हुजूर पेश हो गया, उसके ऊपर अल्लाह ने अपनी रहमत को हराम करार दे दिया। इसलिए अजीज दोस्तों, हमें ये देखना होगा कि किसी हम धोखे में ना रह जाएं, किसी गुमान में ना रह जाएं, और हमारे अकीदे के अंदर कोई ऐसी चीज़ रह जाए कि जिसकी वजह से हम फंस जाए। आज तो मौका है, अल्लाह ने अकल सलीम अता फरमाई है, अकल अता फरमाई है। आइए पढ़िए कुरान पाक को। ये कुरान जब तर्जमे के साथ पढ़ा जाए, अल्लाह की कसम है, ये दुनिया और आखिरत को बदल दिया करता है, ये जहन्नम को जन्नत में बदल देता है, अल्लाह अकबर, अल्लाह के गुस्से को अल्लाह की रहमत में बदल देता है। इसको पढ़ के देखिए, इसके मुताबिक जो है ज़िंदगी बसर करिए, इसके मुताबिक अपने अकायद को डालिए। अल्लाहु अकबर, फरमाया, मन ज़ल्लज़ी यश्फ़ा इंदहु इल्ला बिइज़्नी, कोई उसके हुक्म के बगैर जो है किसी की सिफारिश भी नहीं कर सकता। फरमाया, यालमु मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। फरमाया कि कायनात में जो कुछ भी होता है उसके इलम में है। और एक और मुकाम पे फरमाया, वइंदहु मफातिहुल गैब ला यालमुहा इल्ला हू, जो कुछ भी है अल्लाह जानता है, गैब के खजानों की कुंजियां भी अल्लाह के पास हैं। सातवें सिपारे में अल्लाह ने ये हुक्म भी जारी फरमाया, फरमाया फिर वो जानता है कायनात के अंदर कोई भी खजार सीधा पत्ता जो सूख करके गिर जाता है, हवा के झोंके से गिरता है, कहाँ पे गिरता है उसका भी अल्लाह को इलम होता है। अब देखिए कायनात में कितने जंगल हैं, हमें तो जंगलों का भी नहीं पता, कितने दरख्त हैं, हमें दरख्तों का भी नहीं पता, और उससे गिरने वाले पत्तों का क्या पता होगा, लेकिन किसको पता है? अल्लाह को। वो कहता है मुझे पता है, मुझे पता है कि कहाँ से कोई पत्ता गिरा है, उसको कौन सा जानवर खाएगा, मुझे ये भी पता है वो किसके कदमों में आकर के मसला जाएगा, मुझे ये भी पता है समुद्रों में क्या हो रहा है, इसका भी मुझे पता है, तरी के अंदर क्या हो रहा है, खुश्की के अंदर क्या हो रहा है, हर हर बात का मुझे ही पता है। इल्ला बिमाशा, किसी को नहीं पता, लेकिन जितना मैं किसी को इलम दे दूँ उतना ही उसको पता चलता है, जितना किसी को मैं बतला दूँ उसको उतना पता है, बाकी ओवरऑल जो इलम है वो अल्लाह के पास है। सही बुखारी में
हज़रत खज़िर अलैहि सलातो सलाम और हज़रत मूसा अलैहि सलातो सलाम की जब मुलाकात हुई ना, आप कश्ती के ऊपर बैठ कर के जा रहे हैं, कश्ती के ऊपर आकर के एक चिड़िया बैठी, चिड़िया ने समुंदर के अंदर जो है अपनी चूँच मारी, पानी पिया। खज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ने इतना ही इलम कायनात के लोगों को दिया है जितना इस चिड़िया ने पानी अपने अंदर निगल लिया है बस, और बाकी इलम सारे का सारा अल्लाह के पास। सही बुखारी के हल फरमाया वसीअ कुर्सी उस्समावाति वल अर्द, और उसकी जो कुर्सी है उसकी वुस्सतें क्या हैं, ज़मीन व आसमान से भी बड़ी है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था जैसे किसी मैदान के अंदर, खला के अंदर मैदान जो हो और मैदान के अंदर एक रिंग अंगूठी रखी हुई हो, अल्लाहु अकबर, ये कायनात का सारा निज़ाम दुनिया जो है ये उसकी कुर्सी के बराबर इतनी है, उस छल्ले जितनी, इतनी बड़ी उसकी कुर्सी। और लेकिन कुर्सी का तसव्वुर ना कीजिए ये चार पायों वाली कुर्सी जो हमारे यहाँ ऐसी है, नहीं, अल्लाह ने कह दिया, हमने मान लिया, हमारा ईमान है। वो कैसी है उसी को पता, उसका इलम हमें नहीं दिया। मेरे अजी अरश इससे भी बड़ा है अल्लाह का, और अल्लाह की ज़ात तो अल्लाहु अकबर है। तो फरमाया वसीअ कुर्सी उस्समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलीयुल अज़ीम, और अल्लाह ताला ज़मीन व आसमान के सारे अमूर को जानता है, हिफाजत कर रहा है, और इसकी हिफाजत से वो थकता भी नहीं है, वो बराबर कर रहा है, ना थकता है ना थकेगा, और ना ही उसको किसी साजी और शरीक की ज़रूरत है, किसी सहारे की ज़रूरत है कि कोई सहारा बने और कायनात के अमूर में उसका जो है साथी बन करके आधा आधा करके चला ले, नहीं, उसको किसी की ज़रूरत नहीं है। वहुवल अलीयुल अज़ीम, वो बुलंद है, बहुत बड़ा है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों भाइयों, आयतुल कुर्सी की मुख्तसर जो है आपके सामने तशरीह की है, इसका मफहूम बयान किया है, इसकी फजीलत के बारे में जो है कि जो बंदा पढ़ करके सो जाता है उसकी हिफाजत अल्लाह की तरफ से होती है। आखिरी बात, आखिरी हदीस, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा हर नमाज के बाद इस आयतुल कुर्सी को पढ़ता है, इस एक आयत की तिलावत करता है, पढ़ता है, अल्लाह की जन्नत और उस बंदे के दरमियान सिर्फ मौत का फासला है। इधर से मौत आएगी, उधर अल्लाह की जन्नत में डायरेक्ट दाखिल हो जाए। अंदाज़ा लगा लीजिए अल्लाह रब्बुल आलमीन की बख्शिश भी कितनी वसी है, अल्लाह की रहमत कितनी वसी है, कि सिर्फ छोटा सा अमल है कि हर नमाज के बाद इस आयत करीमा की इंसान तिलावत कर ले, कितने मिनट लगते हैं जी, अल्लाहु अकबर। और फरमाया कि इधर से मौत आएगी, उधर बंदा अल्लाह की जन्नत का मेहमान बन जाएगा। मेरे अजीज़ दोस्तों भाइयों, अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें कुरान को समझकर उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अनायत फरमाए। अकूलु कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात।